में दीदी, एक ही की अच्छे से परवरिश हो जाए वो ही बहुत है। रॉकी आप गुस्सा हो? रॉकी रॉकी ये हमारा रॉकी गुस्सा है आज। बता तो दो क्यों गुस्सा हो। दीदी इसकी घुमाने नहीं ले गई। रॉकी अच्छा चल चल पट्टा ले और चल चल। चाहे मुझे भी गालियां दे रहा होगा ये, और सुबह आ गई। मेरा घूमने का टाइम कैंसल। कल ही तो नई गर्लफ्रेंड मिली थी शाम को, सोच रहा था सुबह से जाऊंगा उससे मिलूंगा, और गर्लफ्रेंड से मिलाने लेने गई बहन। तो गुस्सा होके बैठ गया। क्या नाम है रॉकी गर्लफ्रेंड का? लूसी। लूसी है लूसी। लूसी कहाँ है? लूसी आ जाओ। लूसी आज जाएंगे जाएंगे, चलें घूमी, चलना है घूमी।